नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आरआरबी कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ी अपडेट आया है। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में आरआरबी एनटीपीसी सीएन नंबर 06 2024 के लेके अपडेट आया है। उसके साथ साथ आरआरबी एएलपी सीएन नंबर 01 2025 के लेके भी अपडेट आया है। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे जो भी यहाँ पे अपडेट आया है आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए कि मैं जैसे नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, मैं डिस्क्रिप्शन पे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल पे आरआरबी रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं अभी आरआरबी भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ। जैसे आप इस वेबसाइट में जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा आज यानी कि 10 फरवरी को दो अपडेट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सीएन नंबर 06 2024 और सीएन नंबर 01 2025। क्लिक हियर टू डाउनलोड द ई कॉल लेटर फॉर सीबीटी एसटी अंडर सीएन नंबर 06 2024। यानी कि आरआरबी एनटीपीसी जो अंडर ग्रेजुएट का जो कंप्यूटर बेस्ड आपका टाइपिंग टेस्ट है उसका कॉल लेटर जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने ऐसा पेज ऑटोमेटिकली यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना रजिस्टर नंबर, डेट ऑफ बर्थ के लॉगिन कीजिएगा तो उसके बाद जाके आप अपना जो एडमिट कार्ड है, ई कॉल लेटर टाइपिंग टेस्ट के लिए वो डाउनलोड कर पाएंगे। उसके साथ साथ अगर हम बात करें जो एएलपी का एग्जाम है आपका, एएलपी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे क्लिक है टू डाउनलोड द ई कॉल लेटर फॉर सीएन नंबर 01 2025। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने और एक यहाँ पे लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ का लॉगिन करके आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर पाएंगे। जिन सभी कैंडिडेट का एग्जाम आपका 13 तारीख से शुरू हो रहा है एएलपी कैंडिडेट का, उन सभी कैंडिडेट का जो एडमिट कार्ड है वो ऑलरेडी लाइव हो चुका है। आप जाके फटाफट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो अपडेट आया था मैं आपको बता दिया, वो दो अपडेट आया था आपका। एक जो है आपका एनटीपीसी सीएन नंबर 06 2024 और एक एएलपी सीएन नंबर 01 2025। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ऐसे आरआरबी रिलेटेड पल पल के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।